मेरा संपर्क इंस्टाग्राम से हुआ है और हम क्या इस मिलता है हम लोगों से बोलता है कि हाँ काम हो जाएगा सबसे मतलब तो प्यार से मिलता है पैसा लेना होता है प्यार से मिलता है पैसा लेने के बाद वो उसका गार्ड लोगों को बोलता है कि नहीं मिलेंगे सर से कभी हम लोगों से फ़ोन से बात ही नहीं किया जब पैसा लेना होगा फ़ोन करेगा नहीं लेना होगा वो बात नहीं करेगा वो मीटिंग में है सर सर रसिया गए हैं सर ऑस्ट्रेलिया गए हैं सारे अमेरिका गए हैं वो कहीं नहीं जाता इधर ही बैठा रहता है गुजरात में और वीडियो बना के पहले का रखा रहता है वही अपलोड करता है बोलता है कि हम यहाँ आ गए हैं गुजरात आ गए हैं यहाँ पर आ गए मतलब आउट ऑफ कंट्री हैं हम इसलिए बात नहीं कर पा रहे हैं आप लोग टेंशन मत लीजिए लीजिए इसीलिए लोग मतलब बैठे रहते हैं कि नहीं हमारा काम हो रहा है हो जाएगा हमारे में ऐसे ऐसे लोग हैं जो लोन पे हैं लोन पे पैसा लिए हुए हैं अपने माँ का बहन का गहना बेच के यहाँ पैसा साढ़े तीन लाख रुपया निकाल के लेके आए हैं जो कि वो कैसे लोन इंटरेस्ट भर रहे हैं वही जानते हैं लोगों का जॉब कॉन्ट्रैक्ट हो या जो भी हो आप हमें बता दीजिए बट उसके अलावा हमको कुछ नहीं मिला है सिर्फ ये बता गया है कि हमारा प्रोसेस चालू है सर रशिया में है सर बाहर गए हुए सर छुट्टी पे है हमको कभी प्रॉपर अपडेट नहीं मिला है एंड उसकी वजह से फ्रॉम लास्ट फोर मंथ्स हम सिर्फ यहाँ रुके हुए अटके हुए हैं और हमारा पैसा पूरा उनके पास अटका हुआ है उन्होंने क्या नहीं अपना प्रोमिस किए कि हो जाएगा सिक्स मंथ्स इज द मैक्स टाइम यहाँ पे चार महीने हो गए सर मैं प्रॉपर पेपर वर्क मेरा लेजेटमेंट दे के रखा हुआ लेकिन उसके अलावा अभी तक मेरे को एक रिप्लाई नहीं मिला है जब लास्ट वीक आया था मेरे को उन्होंने बोला था कि सर रशिया में है वो तीन चार दिन में आ जाएंगे आपको अपडेट मिलेगा जैसे ही वो आए हैं हम लोग ने उनको कॉल बैक की है उन्होंने इसी इतना बोले सर पाँच दिन और दे दीजिए आपको अपडेट करके हम आपको बताएंगे आज ये पहली फरियाद दाखिल थी है फरियादी तथा अन्य आठ साइडों से बीजी फरियाद थी से ફરિયાદી તથા અન્ય નવું સાહેદો છે બીજી ફરિયાદમાં એકવીસ લાખ રૂપિયા જેટલી એમાઉન્ટ થાય છે બધાની અને પહેલી ફરિયાદમાં અઢાર લાખ ચોવીસ હજાર જેટલી એમાઉન્ટ છે આ બધાને જુદી જુદી વાત કહી કીધી છે કે ભાઈ ઘણાના પાસપોર્ટ આપેલા છે અને કામ નથી થયું ને પાસપોર્ટ એમના પરત પણ નથી આવ્યા ઘણાને વર્ક વિઝા માટે કીધેલું છે અને વર્ક વિઝાના બદલે વ્યાપાર વિઝા આપ્યા કરી આપ્યા છે અને હાલમાં આ જે ફરિયાદ આ આરોપી છે ઓફિસ પણ બંધ છે ને એ જતા રહે છે એમની તપાસ જ હાલ ચાલુ અમારી તમામ માહિતી થી અપડેટ રહેવા માટે જોડાયેલા રહો એસ ન્યૂઝ સાથે